आपने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जो कि रात में इतना ज़ोर ज़ोर से खर्राटा लेते हैं कि ना तो खुद चैन से सोते हैं ना बगल वाले को चैन से सोने देते हैं। और यदि ट्रेन में आप चले जाए तब तो बात ही क्या, पूरी की पूरी बोगी ही नहीं सो पाती है इन खर्राटों की वजह से, स्नोरिंग की वजह से। तो आज की इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कौन सा ऐसा एक्यूप्रेशर का पॉइंट लगाएं जिससे कि आपका खर्राटा पूरी तरह से ठीक हो जाए। इस पॉइंट्स को आपको कुछ दिन रेगुलर लगाना पड़ेगा। एक्यूप्रेशर तो बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है, लेकिन सिर्फ इसे जरूरत होती है कुछ दिन लंबे समय तक लगाने की। जब तक आपको ये समस्या है तब तक आप इसे लगाते रहें। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय हेल्थ चैनल डॉक्टर झा एक्यूपंचर। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं बात कर रही हूँ स्नोरिंग की। तो एक्यूपंचर डायग्नोसिस में स्नोरिंग का कारण जो होता है वो स्टमक में बलगम बढ़ने का होता है। इसकी वजह से स्नोरिंग ज़्यादा होने लगती है। जब स्टमक में फ्लेम ज़्यादा हो जाता है तो उसकी वजह से ज़्यादा स्नोरिंग आने लगती है, खर्राटे लोग ज़्यादा लेने लगते हैं। तो चलिए देखते हैं पॉइंट्स कौन सा लगाना है। इस पॉइंट को हम क्लासिकल पॉइंट पे लगा रहे हैं। ये है आई ऑफ पटेला। यहाँ पर आपको एक डिप्रेशन मिलेगा। तो यहाँ से आपको 11 फिंगर नीचे जाना है टुवर्ड एंकल की तरफ। फिर वहाँ से आपको टिबियल बोन से 2 फिंगर बाहर की तरफ, 2 थंब बाहर की तरफ है। पॉइंट का नाम है ST40। ST40 पे लगा रहे हैं हम ग्रीन कलर। इस पॉइंट को हम सीडेट कर रहे हैं। यहाँ पे फ्लेम को निकालने के लिए इस पॉइंट को हम सीडेट कर रहे हैं। लोकेशन आप अच्छे से समझ ले। फिर दूसरा पॉइंट है SP9। SP9 का इस तरह से लोकेशन है। यहाँ पे आप डिप्रेशन फील करेंगे तो इस जगह पे आपको मिलेगा पॉइंट SP9। यहाँ पे लगाना है आपको येलो कलर, और कलर कोई भी कंपनी का चलेगा। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि इसी कंपनी का लेना है, कोई भी कलर चलेगा, लेकिन जहाँ पे येलो है वहाँ येलो होना चाहिए, जो ग्रीन है वो ग्रीन होना चाहिए। फिर ये है आपका CV9। नाभि से एक थंब ऊपर, 1 चून ऊपर, ये है CV9। यहाँ पे करना है ब्लैक कलर। तो इस तरह से आप यहाँ पे ब्लैक कलर लगा दें 1 चून ऊपर की तरफ। यहाँ पे आप मैग्नेट भी लगा सकते हैं, लेकिन या तो कलर लगाना है या मैग्नेट लगाना है, दोनों एक साथ नहीं लगाना है। सारे पॉइंट को सीडेट ही करना है, तीनों पॉइंट को सीडेट करना है। और ST40 एंड SP9 दोनों ही पैड में लगेगा। CV9 सिर्फ पेट वहाँ नाभि के पास लगेगा, और ST40 और SP9 दोनों ही पैरों में लगेगा। तो जिनको भी ज़्यादा स्नोरिंग होती है, खर्राटा आती है, उनको ये पॉइंट ज़रूर लगाना चाहिए। आप भी चैन से सोए और दूसरे को भी चैन से सोने दें। भाई, उन्हें भी चैन से सोने का अधिकार है, तो ये पॉइंट आप ज़रूर लगाएं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।